अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अली खान सन खिदमत हाज़िर हाँ। अज मैं बठार चौक विच मौजूद हाँ। इत्थे बंदे गड्डियां कोई ट्रैकर न ट्रैक्टर न अज तुसां की दसने बठार चौक ना थोड़ा जा व्यू। अज रमज़ान अल मुबारक ना दूसरा रोज़ा भी है। ये जनाब इत्था बठार चौकै विच थ्रैशरां भी मौजूद हैं। ठीक है जी। असां एक जंगल विचों गुजरने पे वे ते अगे डैम वाले पासे जासा जिथे थ्रैशर लगी हुई है, कणक गाने पे वे ते मैं ये व्यू भी थोड़ा जा तुसें दसी छोड़िए। ये कुदरती नज़ारा जी, ये सोहने सोहने फुल लगे हुए एक जंगल विचों इतों गुजरी तो अगे जुले मंगला डैम वाले पासे उथे बाड़ियां लोग कणक अपने उथे बड़ा सोहना नज़ारा जी। ते मैं ये भी थोड़ा जा नज़ारा तुसें दसी छोड़ा। ते वीडियो आखिर तक तकिया है ते अग्गै जुसा अग्गै कणक गाने न किस तरह थ्रैशर चलाने कणक गाने ते ओ दाने मशीन सट्टनी है भो होना जी। वो भी व्यू तुसें दसा तो मैं ये भी तुसें थोड़ा जा व्यू ये साली छोड़ा। ये कुदरती फुल तको जी साढ़े जंगलों विच कुदरत निशान है जी। बड़े बेहतरीन खूबसूरत फुल हैं जी। ये जनाब कोई पीले कोई गुलाबी इस तरह मुख्तलिफ रंग न फूलों में बहरहाल बड़े सोहने फूल हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अलीम खान तुम्हारी खिदमत में हाज़िर हाँ। अज दुआ रोज़ा आया रमज़ान मुबारक ना अज तुसां की दरिया ने थोड़ा जा व्यू दसने इत्थे लोग कणक कपने कणक गाने मैं दोस्तों की थोड़ा जा व्यू दसी जन्ने। ये वो जनाब सामने थ्रैशर लगी हुई है, कणक गाने पे वे मैं तुसां की थोड़ा जा व्यू दसी छोड़ी है। तो हमारे चैनल की तको लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करना ना भूलें, मेहरबानी जनाब। साढ़े नाल भाई जित्ता साहब न ये थ्रैशर मशीन इन्ना नहीं है जी, ट्रैक्टर का थ्रैशर इन्ना नहीं है। ये जनाब आवाम लगी हुई है कणक गाने पे वे तुहाडी खिदमत में हाज़िर होया है भाई जित्ता और साढ़े नाल सारे दोस्तों संगे अस्सलाम वालेकुम।
सारिया कणकां तैयार ने जी। बस हुण कणकां ही हत्थ लगने वाला जी। जुनू रमजान ने महीने कणकां तैयार हुई जी।